2 लाख रुपए के अंदर आने वाली 3 ऐसी बाइक जो आपके कॉलेज में आपकी रिस्पेक्ट 100 गुना बढ़ा देंगी, और इनमें से लास्ट वाली शायद आपकी भी ड्रीम बाइक हो, तो उसको तो देख के ही जाना। नंबर 3 पे आती है R15S, और इसमें आपको 155 सीसी का दमदार इंजन मिलता है, और इस सेगमेंट की ये सबसे बेस्ट बाइक है, और इसके कातिल लुक ने हर किसी को अपना दीवाना बना रखा है, जिसकी प्राइस 1,70,000 रुपए है। नंबर 2 पे आती है बजाज पल्सर NS 200, इसमें आपको 200 सीसी का इंजन मिलता है, और इस सेगमेंट की ये सबसे अच्छी बाइक है, और इसकी प्राइस 1,50,000 रुपए है। नंबर 1 से पहले अगर ऐसी मजेदार वीडियो को मिस करना नहीं चाहते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और कमेंट बॉक्स में लव यू मॉम जरूर लिखना। नंबर 1 पे आती है अपनी प्यारी आंखों वाली